कफ का यूटिलाइजेशन आपकी बॉडी में नहीं हो रहा, यही प्रॉब्लम है। देखो सिंपल वर्ड में, अगर लंग से रिलेटेड बॉडी के ऊपरी हिस्सों में जो प्रॉब्लम आता है ना, वो कफ का यूटिलाइजेशन नहीं हो पा रहा, यही प्रॉब्लम है। तो दो पार्ट इसके हैं। कफ का यूटिलाइजेशन हीट से होता है, गर्मी से होता है। तो आपको क्या देखने को मिलेगा, आपका शरीर गर्मी पैदा नहीं कर पाता। अच्छा, ये नहीं समझ में आ रहा मुझे, तो मुझे और कैसे पता चलेगा ये? आपको ना गरम गरम चीजें खाने की इच्छा होती है। अगर आप अपने नेचर पे जाएंगे ना, आपको ठंडी चीजें बहुत ज्यादा पसंद वैसे भी नहीं होगी। हाँ, कभी टेस्ट के लिए खाया तो वो एक अलग बात है, टेस्ट की बात नहीं कर रहा। तो आपकी प्रकृति, शरीर क्या डिमांड कर रहा है? तो आप जब गर्म चीज लेंगे ना, तो आपको आराम मिलता है, क्योंकि आपका शरीर गर्मी पैदा नहीं कर पा रहा। कुंभक आपके शरीर में गर्मी पैदा करता है। जैसे ही कुंभक करेंगे, आपके शरीर की गर्मी बढ़ती है और उस समय आपको आराम मिलता है। ऑब्जर्व योरसेल्फ। आप अपने भी हेल्थ जो है ना, सामने वाले में देखना चाहते हैं, एक मशीन में अपने हेल्थ के पैरामीटर देखना चाहते हैं, ऐसा नहीं होता। तो कुंभक से गर्मी पैदा होती है, ये तो सभी अनुभव करेंगे। अगर अपनी तरफ में देखेंगे तो कुंभक के बाद शरीर में गर्मी आती है, एनर्जी बढ़ जाती है, अलाइवनेस बढ़ जाता है, जीवंतता बढ़ जाती है। ऐसा हो सकता है कुछ लोगों के लिए, कुछ लोगों की बात बता रहा हूं, ऐसा हो सकता है कि उनके शरीर की स्थिति इतनी खराब हो चुकी है कि शरीर रिटेलिएट कर रहा है, बदला ले रहा है आपसे। ऐसा भी हो सकता है। तो हो सकता है आपको करने ना दे, रोक दे। वहां पे आपको बड़े जुगत लगानी पड़ेगी, फुसला के इसको इस्तेमाल करना पड़ेगा, प्यार से, बड़े प्यार से फुसलाते हुए कि चलो थोड़ा कर लेते हैं, ज्यादा नहीं करेंगे। ये पहला पार्ट जो है, आपका कफ का यूटिलाइजेशन हमेशा हीट से होता है, गर्मी से होता है। अगर आपको ज्यादा तकलीफ है, घी में नमक डाल लो, थोड़ा गर्म कर लो, उसको छाती पे रगड़ेंगे ना, तो भी आपको फायदा हो जाएगा। पीठ में या छाती में अगर रगड़ेंगे ना, गर्म चीज, गर्म आपके लिए बहुत वरदान है। और दूसरा पार्ट है, आपके शरीर में चीजें फ्लो नहीं होती, क्योंकि कफ अटक जाता है, चिपक जाता है, ब्लॉक कर देता है, रुक जाता है। आपका फ्लो अंदर, हवा का फ्लो, पानी का बहाव, भोजन का बहाव, इसको रोक देता है कफ, क्योंकि कफ यूज नहीं हो पा रहा, गर्मी से कफ पिघलता है। तो कुंभक करने पे कफ निकलेगा बहुत ज्यादा, गले में कफ आ रहा है, बार बार कफ आ रहा है, क्या होगा, क्या कर रहा है कुंभक? कफ निकाल रहा है आपके शरीर। तो आपके लंग को इस्तेमाल करने से ही लंग मजबूत होगा, उसकी शक्ति बढ़ाने से ही मजबूत होगा। और कफ तो आपका शरीर निकालना चाहिए उसको, मगर आप नेबुलाइजर से निकालते हैं। तो ये सारा काम अपाहिज बनाने का तरीका है ह्यूमन बींग को। जब अंदरूनी जोर लगाते हैं तो कफ आपका फ्लो होना चालू होता है, इंटरनल प्रेशर ग्रेडियंट में आपके अंदर चीजें फ्लो होना चालू होती हैं। इसीलिए शुरुआत में कफ का निकलना ज्यादा हो जाएगा, कुंभक करेंगे तो डकारें ज्यादा आएंगी, गैस भी निकलेगा, पानी भी शरीर से निकलेगा, सफाई होगी। तो ये तो करना ही है ना, फिर आपके अपने शरीर की शक्ति उसको क्लेंस करने की बढ़ जाएगी। एक ऐसा टाइम आएगा जब आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी बाहर से कुछ करने की। बाहर से कुछ भी आप सपोर्ट लेते हैं तो इट शुड बी टेम्पररी।